कोविड-19 के टाइम पर जब हम किसी को कॉल करते हैं, तो अक्सर आपने ये कॉलर ट्यून ज़रूर सुनी होगी। नमस्कार। नोवल कोरोना वायरस को आप रोक सकते हैं। अगर आपको खांसी या छींक आई तो नाक और मुंह ढक के रखिए। ये कोविड पर सवाल ये है कि इस कॉलर ट्यून में आखिर आवाज़ है तो है किसकी? चलिए मैं बताता हूँ। यह है दिल्ली की 40 वर्षीय जसलीन भल्ला, जो एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट हैं, जिन्होंने एक कंपनी के लिए इस ऑडियो को रिकॉर्ड किया था। लेकिन इतनी अच्छी आवाज़ होने की वजह से पूरे नॉर्थ इंडिया के हर फ़ोन की कॉलर ट्यून के लिए इसे यूज़ किया जाने लगा। क्या अब तक आप ये फैक्ट जानते थे? अगर नहीं, तो वीडियो को लाइक